इस बीच विशाल सिक्का ने कुछ कहा है नंबर्स के बाद, पहले वो सुनवाते हैं। We have with us the CEO of Infosys, Mr. Vishal Sikka, exclusively speaking to us on Zee Business. So thank you very much for joining us. First up, I would like to ask you about the guidance that has been given, and that is the headline number, the 6.5 to 8.5% revenue growth guidance that has been given. Why such a conservative number? Does this mean that more challenges for IT sector and we'll probably have to make peace with lower numbers of growth? We say it based on the environment that we see and the outlook that we have for the business, and of course the fact that Q4 was flat in constant currency tends to have a effect of depressing the subsequent quarter growth and so on. So that is some of the factors that went into this. Obviously, we want to do much better, and we want to outperform that and really not be limited by that. In any way, it's just the guidance that we have given based on what we see presently. And we have always believed in ensuring that our guidance reflects a minimization of the asymmetry of information between what we see and what the outside world sees. Having said that, in the second half of the year, our software business, software as a service subscriptions and so forth, which are not seasonal in nature, unlike the services business. So I believe that that will have a compensating effect on the second half of the year. And of course, as the year goes by, we'll have better visibility and we'll see where we end up. So there was some bit of caution in your tone this time when you mentioned about the unanticipated execution challenges. What are some of these challenges, if you could elaborate on that, and especially whether they were internal or external challenges? What kind of challenges are these? Well, internally, we have done an extraordinary job of operational efficiency and getting the costs under control. We have maintained our margin at 24.7 despite the lower revenue trajectory through a very intense focus on cost, on automation. We achieved our growth with only 3.3% employee addition, and which means that revenue per employee has gone up despite all of this. So these are all positive signs from an execution point of view. What I meant by the challenges and the distraction is obviously, you know, the overall environment around us continues to be one in which we have to really ensure that our offerings are competitive, that deliver value to clients, that we are transforming our business towards the newer services, the newer software and so on, and bringing automation and AI to the more commoditizing part of our business. Right. So all this continues to be, this kind of a transformation. It's a very deep-rooted transformation that we are carrying out, and this itself is not an easy one. Mm-hmm. And then on top of that, the geopolitical environment and so forth. And then of course, over the course of the last year, and especially in the last quarter, there have been a lot of distractions with the media and you know, public disputes and so forth, and absolutely, those always take away attention, and it's not a good thing. But my view is that, you know, we have to do our job despite all of that, and we have to continue to make sure that we continue to deliver and execute on the company's priority. The company is bigger than any one of us, and we have to continue to focus on that. And especially the new appointed co-chairman this time, what will be his role this time? Has it been this new appointment which is away from the tradition? Is this because we need faster executions of more where the challenges are coming right now? No. See, the board's role is governance. It is the management's, the strategy and the strategy execution and operations is the management's responsibility. Mm-hmm. So this is a very clear separation in this front. And I've had a very strong working relationship with Seish, and Ravi has been on our board since before I started. So my entire tenure here at Infosys, Ravi has been with us, and I love working with him. So I'm looking forward to working together. But otherwise, you know, I don't think it makes a significant difference otherwise. Right. So rupee has shown some significant strength this quarter. What do you feel the trajectory of rupee will be going forward, and will that cause some further pressure on margins going forward, as it is the band width which has been given is quite lower on the lower band? You never know. I mean, there has been a tremendous amount of volatility in the last few quarters, and it would be completely wrong for me to speculate on where it will go. From a modeling perspective, it is the fluctuations that we see in the currency is factored into our margin guidance, which we have 23 to 25. Last year it was 24 to 25. Mm-hmm. So rupee fluctuations will play a role in that. But I'm also really, actually, in the building that we are standing in, we have our treasury team, and I'm really proud of the work that they have done in, despite the fluctuations, you know, extremely managing the currency environment extremely well. Actually, our reported revenue growth of 0.7% this quarter was to a large degree because of the revenue hedging and the work that our treasury team has done.
Right. Two last questions there. My next question is about the challenges that Infosys has been facing within. You did talk about the distractions, and I'm talking about the concerns raised by the founders. And the sentiment outside of Infosys definitely says that maybe all is not well between the founders and board. What is the sentiment within Infosys? Well, the sentiment within Infosys is that we are working on the company, we're evolving the company from a cost-oriented services where we do the work that others were doing at world-class quality, but for less, towards a company of innovators, a company of entrepreneurs, a company where we bring automation to the work that we do and evolve towards become innovative. That is a massive transformation. And generally, when I talk to the Infoseans walking around, I mean, obviously everybody needs the news media, and it affects the behavior and attention of people. But I generally see that the spirit of inspiration in the Infoseans is very much alive and well. All right, and let that be alive. Just one last question about GST. We're looking at a deadline which is very close by, and it is likely to become a reality very soon. What kind of an impact do you see in the IT industry of GST? Will it be a smooth ride or hiccups? The thing is, it is a very ambitious and a very complex program. I review it every once in a while. Naveen, our CTO, reviews it quite frequently. We have some of our best systems, best engineers, best processes working on this. It is a program that we are really proud of, I'm really looking forward to it. But having said that, you know, the requirements on it continually change as states and other institutions are learning to embrace what it will mean and so on. So it's a very dynamic environment. There are constant change and so forth that we have to deal with. So in any such complex endeavor, it is best to be prepared for bumpy rides, but you know, we have our absolute best attention and best people on it, so I'm really excited about it. All right, thanks very much, Mr. Sikka, for joining us exclusively on Zee Business. That was Mr. Sikka talking about being more confident even in the bumpy ride that the industry faces currently. तो आप सुन रहे थे विशाल सिक्का को. मिस्टर चंद्रशेखर, एक अहम चीज़ जो उन्होंने कही वो है जीएसटी को लेकर. अभी भी कुछ देर पहले अपडेट भी आ रहा है कि प्रेसिडेंट ने जीएसटी बिलों को मंजूरी दे दी है. इन्हीं चीज़ों के साथ अब इंडस्ट्री कितना इसमें चेंजेस देख रही है, किस तरह के चेंजेस इंडस्ट्री में होंगे इस पूरे ही बिल के या पूरे ही अब जो टैक्स रिजीम है उसके आने के बाद. देखिए, जीएसटी के बारे में हमने सरकार को अपने फीडबैक दिया था कि कई सारे कंसर्न्स थे, मल्टीपल रजिस्ट्रेशंस, वैल्यूएशन ऑफ इंटरनल सप्लाईज, देन प्लेस ऑफ सप्लाई रूल्स वगैरह वगैरह. पर लॉ में ऐसे कोई चेंजेस नहीं दिखाई दिया जिससे हम ये कह सकते थे कि ये सारे कंसर्न्स एड्रेस हो चुके हैं. पर इस वक्त जो रूल्स फॉर्मुलेट किया गया है उनमें कुछ प्रोविजंस हैं जो कुछ हद तक ये कंसर्न्स एड्रेस या तो कर रहे हैं या करने का एक रास्ता नज़र दिखाई दे रहा है उनमें. जी, तो आगे आगे जैसे ये डिटेल्स और देख सकते हैं तो इसका इफेक्ट हम एसेस कर पाएंगे. जी, हमारे साथ एक और खास मेहमान मौजूद है. मिस्टर दीपेन मेहता ही मौजूद है बातचीत करने के लिए. मिस्टर मेहता, नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में. अभी हम बातचीत कर रहे थे नैसकॉम चेयरमैन से भी. जिस तरह से सिचुएशन है, जिस तरह की अभी हालात हैं आईटी स्पेस के अंदर और इन्फोसिस के जो नंबर्स आए हैं, इससे तो एटलीस्ट लगता है कि आगे प्रेशर रहेगा. FY18 ऑनवर्ड्स यहाँ पर कुछ प्रेशर रह सकता है. मिस्टर विशाल सिक्का भी मानते हैं कि थोड़ा ट्रबल रहेगा, बीट करेंसी साइड, बीट क्लाइंट साइड, बीट US पॉलिसी साइड. आपका क्या व्यू है आईटी स्पेस को लेकर और पर्टिकुलरली इन्फोसिस TCS जैसे जो एस्टैब्लिश प्लेयर हैं वो आगे कैसे इस तरह के चैलेंज को एग्जीक्यूट करेंगे? देखिए, जो आईटी इंडस्ट्री है वो एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम सिचुएशन में है और जिस हिसाब से डिसरप्शन चल रहा है इन दी एंटायर टेक्नोलॉजी स्पेस और डिजिटल स्पेस, ये आईटी इंडस्ट्री को इम्पैक्ट कर रहा है. उसकी वजह ये है कि जो आईटी इंडस्ट्री की आप ग्रोथ देखेंगे तो देयर कंपनीज ओवर देयर हैव ग्रोन ऑन वेव्स. जैसे कि पहले Y2K था, फिर इंटरनेट था, उसके बाद रिमोट इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट था और अभी जो थीम है वो डिजिटल है. और जो डिजिटल और क्लाउड की जो थीम है वो आईटी कंपनीज के लिए इज़ नॉट कम्प्लीटली यू नो बेनिफिशियल टू देम.
उसकी वजह यह है कि वहाँ पर प्रोडक्ट्स और प्लेटफॉर्म्स की ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती है एज कम्पेयर टू एप्लीकेशन. जो इंडियन आई टी कंपनीज है दे आर वेरी गुड एट डेवलपिंग एप्लीकेशन बट दे आर नॉट बीन सक्सेसफुल एट डेवलपिंग प्रोडक्ट्स एंड प्लेटफॉर्म्स. और आज जो डिमांड है डिजिटल प्रोडक्ट्स की दैट इज़ मोर डिमांड फॉर प्रोडक्ट्स एंड प्लेटफॉर्म्स. और जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं वो स्मॉल साइज प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं बिकॉज कंपनीज आर ट्राइंग टू कीप देयर कॉस्ट अंडर कंट्रोल. इसकी वजह से जो अपॉर्चुनिटीज़ है फॉर द इंडियन आई टी इंडस्ट्री आर नॉट एज लार्ज एज वी हैव सीन इन द पास्ट. और दूसरी बात यह है कि जो बेस इफेक्ट भी इम्पैक्ट करने लगा है क्योंकि साइज इतनी बड़ी हो गई है कि आपको इवन 5-10% ग्रोथ करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स चाहिए और प्राइस इंक्रीजेस चाहिए जो मिल नहीं रहे हैं. जो वॉल्यूम इंक्रीजेस है फ्रॉम ट्रेडिशनल बिजनेस वो आईटी इंडस्ट्री को मिल नहीं रहा है. इसकी वजह से स्टैग्नेशन लेवल पर आ गया है. एक तो ये प्रॉब्लम है. दूसरी प्रॉब्लम ये है कि देयर कॉस्ट स्ट्रक्चर इज़ इंडिया सेंट्रिक. यानी कि एम्प्लॉयज़ इंडिया में रहते हैं, ऑफिसेज इंडिया में रहते हैं, जो रेंट वगैरह जो पे करनी पड़ती है दैट इज़ पेबल इन इंडियन रुपीज़. और यहाँ की जो इन्फ्लेशन रहती है 6-8% के आसपास वो उनको इन्फ्लेशन हिट करती रहती है. बट ऑन द अदर हैंड ऑन दी बिलिंग रेट्स उनको कुछ भी अप्रिसिएशन या इंक्रीज मिलता नहीं है. तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिनस पर भी दबाव आता रहता है. और लास्ट जो दो चीज़ें हैं वो एक तो रुपी अप्रिशिएट हो गया है और US में प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स दिए जा रहे हैं. इसकी वजह से पूरा जो फंडामेंटल्स है इंडस्ट्री का वो बिल्कुल ख़राब हो गया है. और आगे चलते क्या होगा वो कहना बहुत मुश्किल है. बट ऑन द होल इट इज़ अ स्टैग्नेशन और अ डिक्लाइनिंग सेक्टर और इन्वेस्टर्स को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए. देयर कुड बी अ फ्यू एक्सेप्शंस ऑफ स्मॉलर कंपनीज हु आर वेल पोजिशनड इन द डिजिटल स्पेस. बट बाय एंड लार्ज जो लार्ज कैप आईटी है या मिड कैप आईटी है विच इज डूइंग एप्लीकेशन डेवलपमेंट जी इनको तो बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए. आई थिंक द बेस्ट इज आर बिहाइंड दीज कंपनीज. जी डिपेंड सर, लेकिन एक चीज ये भी है कंपनीज की ऑपरेशनल एफिशिएंसीज इंप्रूव्ड है दो दे आर कटिंग देयर कॉस्ट लेकिन बॉटम लाइन पर रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है. आर्टिफिशियली उन्होंने इंड्यूस कर रखा अपने शेयर प्राइसेस को बायबैक दे देखे. सभी कंपनियों में मोलेस बायबैक आ चुका है. कैश का डिप्लॉयमेंट भी ठीक ठाक है. लेकिन यहाँ से कंसीडरिंग द वैल्यूएशन पार्ट एंड कंसीडरिंग द ग्रोथ पार्ट आईटी स्पेस की जो चाल होगी वो कैसी होने वाली है? क्या इस सेक्टर को अभी भी ये फ्लेवर रहेगा एटलीस्ट डिफेंसिव वालों के लिए या फिर एटलीस्ट ये बैकफुट पर चला जाएगा और फिर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वील सी कि कैसे कैसे ग्रो करेगा और वैसे वैसे इसमें पोजिशन बनेंगी? सॉरी मैं आपका क्वेश्चन ही समझ पाया. दीपेंद्र देखिए क्योंकि एक तरफ कंपनीज की जो नंबर्स हैं वो अच्छे हैं ठीक ठाक हैं लेकिन बहुत अच्छे नहीं हैं. दूसरी तरफ बायबैक से उन्होंने अपने प्राइसेस को इंड्यूस कर रखा है. आर्टिफिशियली इंड्यूस है उनके प्राइसेस क्योंकि सभी कंपनियां मोलेस बायबैक लेके आ चुकी हैं. यहाँ से जो सेक्टर की ग्रोथ है वो कैसी रहेगी? क्या आपको लगता है कि ये ट्रेडिशनली जो एक ग्रोथ देखता आ रहा है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वही मेंटेन रहेगा या एटलीस्ट स्लो डाउन कुछ रहेगा यहाँ पर मार्केट के लिहाज से भी? आपका क्वेश्चन स्लो डाउन पे है कि बायबैक पे है? मेरा क्वेश्चन आईटी स्पेस के स्लो डाउन पर है विच इज सपोर्टेड बाय द बायबैक व्हाट दे हैव डन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. हाँ तो मैंने पूरा समझाया कि जो आईटी सेक्टर में है दे आर फेसिंग मेनी हेडविंड्स. जैसे पूरा मैंने फेज आपको समझाया डिजिटल स्पेस जो डिजिटल फेज है उसकी वजह से इतनी ज़्यादा चैलेंजेस है एंड इट्स नॉट एज मच एन अपॉर्चुनिटी. तो पूरा मैंने नेगेटिव जो नेगेटिव हमारा व्यू है वो आपको समझाया है. तो व्हाट इज़ द क्वेश्चन दैट यू आर आस्किंग अबाउट द ग्रोथ? सर द कंपनीज जो छोटी कंपनियां हैं विच इज़ वेल पोजिशनड एज ऑफ नाउ जैसे कि हेक्सावेयर जैसी कंपनियां हुई या फिर माइंडट्री जैसी कंपनियां हुई जो थोड़ा बेहतर है जिन्होंने अपनी पोजिशन में चेंज किया है आर दे वेल आर दे बेटर टू इन्वेस्ट इन मार्केट्स कंपेरेटिवली इन्फोसिस टीसीएस टाइप कंपनीज? देखिए पूरी आईटी इंडस्ट्री पर ये प्रॉब्लम्स है नॉट जस्ट लार्ज कैप एंड मिड कैप. और जैसे मैंने समझाया आपको कि जो लेटेस्ट फेज है डिजिटलाइजेशन दैट इज़ नॉट प्रोवाइडिंग एज बिग अपॉर्चुनिटी टू द आईटी कंपनीज. बेस इफेक्ट भी बड़ा हो गया है फॉर देम टू ग्रो एट इवन 10% दे हैव टू गेट मेनी लार्ज डील विन्स वॉल्यूम इंक्रीजेस और वो नहीं आ रहे हैं. डिजिटल स्पेस में जो प्रेफरेंस है इट इज़ फॉर प्लेटफॉर्म्स एंड प्रोडक्ट्स एंड देयर ऑल्सो कंपनीज वॉन्ट टू रिड्यूस देयर कॉस्ट जिसकी वजह से काम पर असर आ रहा है आई टी कंपनीज को. और इसकी वजह से दे आर इन अ स्टैग्नेशन फेज और कई ज़्यादा तक आई टी कंपनीज पेनिट्रेट कर चुकी है. सो दैट अर्लियर क्या था कि देवर गेनिंग मार्केट शेयर एट द एक्सपेंस ऑफ यू एस सर्विसेज कंपनीज यू एस सॉफ्टवेयर कंपनीज.
तो वो भी जो प्रोसेस है वो भी कंप्लीट हो चुका है. दे हैव पेनिट्रेटेड अक्रॉस द ग्लोब इन यूरोप इन यूएस. सो दैट ऑल्सो इज काइंड ऑफ यू नो दैट अपॉर्चुनिटी ऑल्सो हैज बीन वेल एक्सप्लोर्ड. और फाइनली जो है जो इनके कॉस्ट है द इंडिया सेंट्रिक कॉस्ट यानी हर साल बढ़ते रहते हैं 5-7% 8% ऑल्सो. और वहाँ पर जो बिलिंग रेट्स है वो बढ़ती नहीं है. बिलिंग रेट्स आर नॉट गोइंग अप जिसकी वजह से उनके मार्जिन पर प्रेशर आता है. Okay. और लास्ट ही मैंने जैसे आपको कहा कि जो अगर रुपी डॉलर रेट डॉलर रुपी स्ट्रेंथन होता है तो जो एक उनको जो फायदा रहता था रुपी डेप्रिसिएशन का वो भी निकल जाता है. तो ऑन द होल आई थिंक देर आर स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम विद इन द इंडस्ट्री. देर आर मेजर चैलेंजेस विद इन द इंडस्ट्री विच इज वाई इट इज स्टैग्नेटिंग एंड इट इज काइंड ऑफ यू नो शोइंग वेरी पुअर ग्रोथ. सो दैट द लॉजिक अप्लाइज टू लार्ज कैप कंपनीज एज वेल एज स्मॉल कैप कंपनीज. कुछ एक्सेप्शन आ सकते हैं इसके अंदर. दोज आर स्पेशलिस्ट इन पर्टिकुलर फील्ड और पर्टिकुलर डोमेन और जो डिजिटल प्रोडक्ट्स में है सम काइंड ऑफ एक्सेप्शंस विल बी देयर इन द इंडस्ट्री. बट ऑन द होल जो है जो लार्ज कंपनीज है जैसे कि इन्फोसिस विप्रो टीसीएस या उनकी सेकेंड लाइन जो कंपनीज है जैसे कि माइंडट्री है या फिर जेंसार है या पोलारिस है या फिर केपीआईटी कमिंस है दे आर ऑल गोइंग टू बी इम्पैक्टेड बाई दीज लॉन्ग टर्म ट्रेंड्स विच आर इम्पैक्टिंग द आईटी इंडस्ट्री. और ये यहीं पर नहीं आई थिंक अक्रॉस द ग्लोब वेरेवर आईटी सर्विसेज कंपनीज आर ऑपरेटिंग वेदर दे आर लिस्टेड इन इंडिया नॉट दे आर फेसिंग दीज चैलेंजेस. और अगर आप देखेंगे तो जो कंपनियां हु आर ऑफरिंग इनोवेटिव सॉल्यूशंस और प्रोडक्ट्स और प्लेटफॉर्म्स हु आर एबल टू ऑफर यू नो क्लाउड सोशल मीडिया डेटा एनालिटिक्स दोज आर द कंपनीज विच आर ग्रोइंग. एंड इंडियन आई टी कंपनीज आर वेरी मच इन टू एप्लीकेशन डेवलपमेंट ये उनकी खूबी है या फिर रिमोट इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट ये उनकी खूबी है. सो दे आर मिसिंग आउट ऑन द एक्शन विच इज टेकिंग प्लेस इन द टेक्नोलॉजी स्पेस.